हे मेरे पास एक बड़े एडवेंचर में 7 छोटे कार्टून हैं। तैयार हैं? 1. आसमान के रंग क्यों बदलते हैं? हुक, सूरज और बादल फुसफुसा रहे हैं। श्श, वे क्या कह रहे हैं? रिपीट, जब लाइट हवा और बादलों के साथ लुका छिपी खेलती है तो आसमान बदल जाता है। स्टोरी, मैं ऊपर देखती हूँ और मिस्टर सन कहते हैं, मॉर्निंग ऑन रेन्स। क्लाउड पफ्स जवाब देते हैं, हम लाइट को बिखेर देंगे। दोपहर में नीला, रात में गुलाबी, जैसे आसमान में क्रेयॉन्स। लेसन, लाइट फैलती है, रंग मिलते हैं, जादू होता है। आसमान को लुका छिपी खेलना पसंद है। 1. चंद्रमा की यात्रा। हुक, मेरे स्पेस बूट्स बोंग करते हैं, मून टाइम। रिपीट, डर से ज्यादा क्यूरियोसिटी आपको दूर ले जाती है। स्टोरी, माई जिप वूश, अपने छोटे एस्ट्रोनॉट बनी के साथ चंद्रमा पर जाती हूँ। हम गिगली एलियंस से मिलते हैं जो रॉक हॉप खेल रहे हैं। वे एक हंसी के लिए एक मून पेबल ट्रेड करते हैं। लेसन, पूछो, एक्सप्लोर करो, नमस्ते कहो। जब आप स्माइल शेयर करते हैं तो नए दोस्त कम दूर लगते हैं। 1. धीमा और स्मार्ट कछुआ। हुक, धीमे कदम तेज रेस जीत सकते हैं। रिपीट, पेशेंस प्लस थिंकिंग इक्वल्स पावर। स्टोरी, माई टिको टर्टल के लिए चीयर करती हूँ। हर कोई झूम करता है लेकिन टिको रास्ता मैप करता है, पुडल से बचता है और टाडा सबसे पहले पहुंचता है। लेसन, पहेली में जल्दबाजी मत करो, इसे स्टेप बाय स्टेप सोचो और तुम चमकोगे। 1. इंद्रधनुष कैसे बनता है? हुक, एटीट्यूड वाले रंग। ओ यस। रिपीट, सूरज प्लस बारिश इक्वल्स कलर टीम वर्क। स्टोरी, रेड दहाड़ता है, ब्लू गुनगुनाता है, येलो खिलखिलाता है। सूरज की रोशनी बारिश की बूंदों में फिसलती है, झुकती है, वूप, और आसमान में हाथ पकड़े 7 दोस्तों में बंट जाती है। लेसन, अलग अलग मूड, एक ब्राइट ब्रिज, टीम वर्क दुनिया को और कलरफुल बनाता है। 1. अंतरिक्ष में छोटा रोबोट। हुक, बीप, एक पॉकेट रोबोट तैरता है, ओह ऑन ऑर्बिट में। रिपीट, गलतियां डिस्कवरीज को जन्म दे सकती है। स्टोरी, हमारा छोटा बॉट एक सैटेलाइट से टकराता है, स्टार सेल्फी लेता है और नासा को पिंग करता है। मैं ठीक हूँ। वह छोटे थ्रस्टर्स का उपयोग करना सीखता है, पफ पफ, घर लौटने के लिए। लेसन, जब चीजें ऊप्स हो जाएं तो सीखें, एडजस्ट करें और फिर से कोशिश करें। 1. सुपर गर्ल ने ग्रह को बचाया। हुक, केप ऑन, कचरा ऑफ, ग्रह प्राउड। रिपीट, छोटे ग्रीन एक्शन सुपर पावर्स होते हैं। स्टोरी, मैं सुपर गर्ल को प्लास्टिक को ऐसी बोतलों से बदलते हुए देखती हूँ जो लंबे समय तक चलती हैं, पेड़ों को कन्फेटी की तरह लगाती हूँ और एक विलेन को आंख मारकर रिसाइकल करना सिखाती हूँ। लेसन,